ये है 3D पेन। मैं खुद हाथ से प्रिंट कर रहा हूँ। कंट्रोल पूरा है पर स्पीड कम है। देखिए फाइनल पार्ट हैंडमेड है, इसीलिए थोड़ा रफ लेकिन खास है। अब आते हैं 3D प्रिंटर पर। बैम्बू लैब A1, स्पीड और एक्यूरेसी दोनों टॉप। यहाँ स्क्रीन पर सब दिख रहा है, हर छोटी डिटेल रियल टाइम में। ये जो दिख रहा है वो वेस्ट है। स्टार्टिंग में ऐसा होता है। ये सारे फेल टाइम के साथ जमा हुआ मटेरियल। और ये है फिलामेंट, हर एक का अलग यूज।